स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आरोग्य रस में, जिसमें हम आज आपके लिए लेकर आए हैं पतंजलि का सर्दी खांसी भगाने वाला बेस्ट दवा। ये देख सकते हैं पतंजलि का तुलसी घनवटी दोस्तों, जो आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाएंगे, साथ ही आपके सर्दी खांसी एवं कफ को भी ये दूर भगाएंगे। जो 60 टेबलेट के पैक में आते हैं, जो कुछ इस प्रकार के टेबलेट में मिलते हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों, जिसे आप सुबह एक टेबलेट खाली पेट लेंगे तो देखेंगे आपकी इम्यूनिटी को ये बूस्ट करेंगे। जिन्हें बार बार सर्दी खांसी की समस्या रहती हैं वो इससे दूर होंगी, साथ ही आपको इम्यूनिटी को भी इम्प्रूव करेंगे। और बात करें इसकी प्राइस की तो मात्र 110 रुपये में ये मिल जाएंगी। जो